जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम दोस्तों। तो आज हमारे पास ई रिक्शा का मोटर रिपेयर होने के लिए आया था। तो और इसका मोटर का जो प्रॉब्लम था, इसका रोटर बहुत जाम हो चुका था। देखिए, अब हम लोगों ने इसको रिपेयर कर दिया है। अब इसका मोटर का जो रोटर है हम लोग हाथ से भी घुमा सकते हैं। और इसका जो फुल वीडियो है रिपेयरिंग का, मैंने पिन कमेंट में छोड़ दिया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। और इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। और मैंने जिस तरह इस मोटर को रिपेयर किया है, आप घर पे भी इसको रिपेयर कर सकते हैं। और इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप लोग मेरे चैनल पे हमेशा देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम। और इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।